हर हर महादेव दोस्तों। अभी मैं वाराणसी के दशाश्वमेध घाट पे खड़ा हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, गंगा जी का जल स्तर काफी तेजी से घट रहा है और साफ सफाई भी दोस्तों चालू हो चुका है। इसी तरह से अगर दोस्तों गंगा जी का पानी घटता रहा तो 1 महीने के अंदर अंदर ही गंगा आरती और बोट राइड दोनों ही चालू हो जाएगा। और दोस्तों देव दीपावली भी आने वाली है। अगर आप लोगों ने अभी तक अपना सीट कंफर्म नहीं किया है तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर संपर्क करके हमारी टीम से बात करके अपना सीट कंफर्म कर सकते हैं। हमारे पास 3 प्रकार की बोट अवेलेबल है: नॉर्मल बोट, लाइट बोट और रॉयल बाजरा बोट। धन्यवाद दोस्तों।